हाय दोस्त, हाउ आर यू। आज मैं आपको सीएनसी में ऑफसेट कैसे लेते हैं बताएंगे। हमारे इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा और कोई सुझाव देना चाहेंगे तो इनबॉक्स में आप ज़रूर कर सकते हैं। ठीक है दोस्त, आप देख सकते हैं ये अपना पीस हमारा बन गया है। इसमें हमें अगर आपको सीएनसी में ऑफसेट लेना है मशीन का, फिर इस पर अगला आगे फेस लगा लेते हैं हम। फेस लगा के तो यहाँ से हम Z0 करते हैं। तो हम आपको Z0 करके बता देते हैं। फेस जो कि हम यहाँ पे लगा लिए हैं। अगर आप करिएगा कभी भी लेंगे ऑफसेट लेना चाहेंगे या लेंगे तो यहाँ पे फेस ज़रूर लगा लीजिएगा, मतलब चिट्टा कर लीजिएगा। उसके बाद मैं आपको यहाँ पे देख लिए, यहाँ पे X या Z में करके जो हमने X किया है, X में अपना टूल नीचे आएगा, ऊपर नीचे X में जाता है। देखिए आप देख रहे हैं टूल को हम कर रहे हैं, घुमा रहे हैं। उसके बाद यहाँ से हल्का टच करेंगे, फेस पे ही हम टच करेंगे टूल को। देख रहे हैं आप, तो यहाँ से हल्का सा टच हो गया। अब देखो यहाँ पे हल्का सा पूरा टच हो गया, आप देख सकते हैं टच हो गया है। अब इसमें ऑफसेट में जाएंगे, ऑफसेट में जाएंगे, देख रहे हैं ऑफसेट की बटन आप देख रहे होंगे, ये ऑफसेट है। ऑफसेट के देंगे, फिर ज्योमेट्री में आएंगे हम। ये ज्योमेट्री देख रहे हैं, ज्योमेट्री है तो बटन दबाएंगे। उसके बाद देख लेंगे अब टूल नंबर 8 नंबर टूल है ये, तो हम 8 नंबर टूल सेलेक्ट करेंगे। इसे देखे जा रहा है, ये 8 नंबर देख लो, ये 8 नंबर जा रहा है। अब 8 नंबर में जेड, अपना ये जेड है, जेड यानी लेंथ की है ये। तो हम लेंथ में Z0 करेंगे। देख लीजिए अभी यहाँ पे आएगा जेड आ गया 0.0। अब इसे हम यहाँ से देखो मेजर यहाँ पे है, मेजर करते हैं, मेजर कर देंगे तो देखिए यहाँ पे ऑफसेट Z0 की ऑफसेट हो जाती है। यहाँ पे Z0 हो गया है। अब Z0 करने का मतलब यही है कि मशीन को हम बताते हैं कि यहीं से तुम्हें आगे पीछे जाना है। अपना X की हो गया। अगर आप X की लेना चाहते हैं तो सबसे पहले बात, आप जो यहाँ पे भी कट लगा लीजिएगा, सफ़ेद हो जाएगा। जब अंदर से अंदर वाले डाई में, बोर में आप कट लगा लीजिएगा। कट लगा के आप यहाँ इसका साइज़ नाप लीजिएगा, बोर का जो साइज़ है, साइज़ नाप के आप वहाँ पे टूल को आप ऐसे ले जाके X में करके और अंदर बोर में ले जाके वहाँ पे इसके अंदर अपने टच करा देना है। यहाँ पे बोर में टच करा देना है, साइज़ चेक कर लेना। साइज़ चेक करके टच करा के जितना साइज़ आता है उसे हम फिर मेजर में जाते हैं। जिस टूल में करना होता है ये X में डालते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे X सेलेक्ट कर लीजिए। मान लो X 50 है तो यहाँ पे X 50.0, तब यहाँ इसको भी मेजर कर देते हैं। यहाँ पे देख रहे मेजर है, इसको भी हम मेजर कर देते हैं। इसका ऑफसेट यहाँ पे पड़ जाता है। अब हम टूल को मशीन को चलाएंगे तो यहीं से 0 आएगा। ठीक है, मैं आपको यहीं से 0 होता है। X से Z का यही मतलब होता है, मशीन को बताया जाता है कि कहाँ से इसे ऑपरेट करना है, कहाँ से चलना है इसे, क्योंकि ये रोबोट की तरह ही है। ठीक है, थैंक यू।